नमस्कार दोस्तों, सीकेपीसी आईटी चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात करते हैं हम ड्रिलिंग मशीन एसेसरीज के बारे में। तो दोस्तों उसके एसेसरीज के बारे में पढ़ते हैं हम। ड्रिल चक हो जाएगा दोस्तों, स्लीव हो जाएगी, सॉकेट हो जाएगा, ड्रिल डिप्ट हो जाएगी तथा यूनिवर्सल फ्लोटिंग होल्डर हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद से वाइस हो जाएगी। ये ड्रिल बांधने के काम में आता है तथा उसको मूवमेंट कराने के काम में आता है। इसके द्वारा हमको किसी जॉब में क्या करते हैं दोस्तों, होल करने के काम में लाया जाता है। तो आइए दोस्तों पहले टॉपिक से हम चलते हैं, ड्रिल चक से शुरू करते हैं। तो डीलचक, ये जो फिगर आपके सामने दिखाई दे रहा है ये डीलचक है दोस्तों, ठीक है। तो इसके बारे में मैं बता दे रहा हूँ, यह डील को पकड़ने वाला एक साधन है। क्या है दोस्तों, यह डील को पकड़ने वाला एक साधन है जिसमें सीधी सैंक वाले ड्रिल या बोरिंग बार आदि पकड़े जाते हैं। सीधी सैंक वाले ड्रिल या बोरिंग बार आदि पकड़े जाते हैं। इसे ड्रिलिंग मशीन स्पिंडल या खराद मशीन पर टेल स्टॉक स्पिंडल में पकड़कर काम किया जाता है। खराद पे क्या है दोस्तों, एक हेड होता है, बीच में टूल पोस्ट होता है और पीछे यहाँ पे टेल होता है दोस्तों, ठीक है। ऐसे करके टेल होता है, ठीक है। बीच बीच में हेड स्टॉक हो गया, टेल स्टॉक हो गया और ये बीच में टूल पोस्ट हो गया। लेथ मशीन में ऐसे तो यहाँ पे पकड़ के इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। डील चक के ऊपर लगे सैंक के मानक मूर स्टेपर बने होते हैं। डील चक के लगे सैंक के ऊपर, इसका फिगर के साथ मैं बता रहा हूँ दोस्तों। यहाँ जो आपको दिख रहा है ड्रिल चक के ऊपर दोस्तों, यहाँ पे जो ड्रिल चक है इसके ऊपर ये जो लगा है वो मानक मूर स्टेपर, मानक मूर स्टेपर में बने होते हैं। सैंक समान साइज के स्पिंडल बोर में फिट किया होता है, समान साइज के स्पिंडल बोर में फिट किया होता है। इसके अंदर 3 गुटके तथा एक रिंग नट लगा होता है। इसके अंदर ये 3 गुटके जो जा लिखा है दोस्तों, यहाँ पे 3 गुटके हैं तथा एक रिंग अंदर लगी हुई है। क्लियर दोस्तों, एक रिंग अंदर लगी हुई है, ठीक है। इन गुटकों के पीठ पर दांते कटे होते हैं। इन गुटकों के पीठ पे ये है दोस्तों, ये दांते हैं गियर टीथ। यहाँ पे आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे गियर टीथ लिखा हुआ है, ठीक है। और रिंग नट के साथ मैश करते हैं। रिंग क्या है दोस्तों, इस नट के साथ ये जो नट है इसमें एक रैक रहेगा, एक पिनियन रहेगा, तो पिनियन के द्वारा ये मैश करेगा। क्लियर, पिनियन के द्वारा क्या करता है, मैश करता है, ठीक है। रिंग नट का संबंध डील की बाहरी स्लीव से रहता है। रिंग नट का संबंध जो रहता है वो बाहरी स्लीव से रहता है। इसे सिरे पर रिंग नट घूमता रहता है और इसके सिरे पे क्या है दोस्तों, चक की यहाँ पे सेटिंग होल दिया हुआ है, उसके साथ ये घूमता रहता है। क्लियर, यहाँ से हम खोल या बांध सकते हैं। क्लियर, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस प्रकार के तीनों गुटके इकट्ठे खुलते हैं या बंद होते हैं इसी के द्वारा, ठीक है। जो होल दिखाई दे रहा है, चक में डील को मजबूती से कसने के लिए एक चाबी की लगाई जाती है यहाँ पे, ठीक है, जिसके द्वारा गुटकों को कसा जाता है। और भिन्न भिन्न साइजों में, जैसे मतलब 0 से लेके 13 मिलीमीटर से लेके और 3 मिलीमीटर से लेके 20 मिलीमीटर तक ये क्या होते हैं कि मतलब किसी भी साइज के डील बिट पकड़े जा सकते हैं, ठीक है। इसके पार्ट के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। तो पार्ट के बारे में, ये आपका टैंक हो जाएगा, सैंक हो जाएगा, बॉडी हो जाएगी, गियर टीथ हो जाएगा और ये चक की हो जाएगा, सेटिंग होल हो जाएगा और ये जा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद से बात कर लेते हैं दोस्तों कुछ ऐसे ड्रिल ड्रिफ्ट के बारे में। तो इसका फिगर कुछ ऐसा रहेगा। यहाँ बात कर लेंगे इसके द्वारा, इसके नीचे थोड़ा सा दोस्तों, तो यहाँ पे चक की हो जाएगी, ठीक है। यूज ऑफ ड्रिफ्ट हो जाएगा, यहाँ पे जो क्लियर दिखाई दे रहा है। टेपर स्लीव हो जाएगा, ये टेपर सॉकेट हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, अभी एक एक करके एक्सप्लेन कर दे रहा है। अब बाकी है आपका यहाँ पे बता देते हैं ड्रिल स्लीव के बारे में। ड्रिल चक के बारे में थोड़ा अंदर का पार्ट बता देते हैं। सैंक जो अभी बताए थे कि ऊपर वाला पार्ट जो यहाँ से टेपर होता है, ठीक है। बॉडी है दोस्तों, उसके अंदर वाला पार्ट जो रहेगा वो बॉडी आ जाएगी। स्लीव जो ये यहाँ का जो चारों तरफ से भरा हुआ था दोस्तों इस प्रकार से, ठीक है, वो बॉडी हो जाएगी दोस्तों, ठीक है। इसके बाद से स्लीव, ये बगल का स्लीव हो जाएगा। यहाँ पर रिंग हो जाएगा दोस्तों, जो दोनों तरफ से पकड़ा रहता है और मैश करके चलता है पिनियन के द्वारा, ठीक है। इसके बाद से ये हो जाएगा की आपका, ठीक है, जो मतलब जा को खोलने और कसने के काम में लाता है। ये आपका फिगर क्लियर हो गया होगा दोस्तों। अब और बात करेंगे दोस्तों, तो डील चक जो होता है दोस्तों, ये तो ड्रिल स्लीव है। इसके पहले वाले बात करें, 3 जबड़े वाले, 2 जबड़े वाले तथा त्वरित मतलब खुलने या ड्रिल चक वाले होते हैं, ठीक है। अब स्लीव की बात करेंगे दोस्तों, ये फिगर जो आपके सामने दिखाई दे रहा है ये स्लीव है दोस्तों। इसका प्रयोग ऐसे टेपर सैंक डील को पकड़ने के लिए किया जाता है, ठीक है, जिनकी टेपर की माप मशीन स्पेंडल के टेपर में बना होता है, ठीक है। जिनकी माप जो मशीन स्पेंडल का टेपर में बताया, इसके अंदर मोर्स स्टैंडर्ड टेपर का सुराख रखा जाता है, यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है, ठीक है। यह बाह्य भाग भी मोर से स्टैंडर्ड टेपर में होता है और इसका बाहरी भाग भी क्या है दोस्तों, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा है मोर स्टैंडर्ड टेपर में रखा है। इसके अंदर बने टेपर सुराख में टेपर सैंक डील को फिट करके, यहाँ पे इसके अंदर टेपर सैंक डील को क्या करते हैं दोस्तों, फिट करके इसके अंदर
बने सुराख में इसके फिट करने के बाद से मशीन स्पिंडल में फिट कर दिया जाता है तथा मशीन स्पिंडल में क्या किया जाता है, इसको ठोक दिया जाता है, फिट कर दिया जाता है। स्लीव प्राय साइज निम्न अनुसार में मिलती है, ठीक है। वो कौन कौन से अनुसार में होती हैं, तो ये हो जाएगा दोस्तों 0 से लेके 1 तक तथा 1 से लेके 2 तक, ठीक है, तथा 2 से लेके 3 तक, ठीक है। इस तरह के इत्यादि बनाए जाते हैं। ध्यान रहे कि स्लीव के अंदर अगर टेपर ड्रिल सैंक के अनुसार ही होती है तो बाहरी टेपर मशीन स्पिंडल के अनुसार होना चाहिए, ठीक है। ये क्लियर हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, ड्रिल स्लीव हो जाएगा दोस्तों। क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों तो सॉकेट का, SOCKET। ये जो आप फिगर देख रहे हैं वो सॉकेट है दोस्तों। ये सॉकेट का प्रयोग ऐसे डील के लिए किया जाता है जिनकी सैंक का टेपर का माप मशीन स्पेंडल से टेपर छिद्र से बड़ा हो। मशीन स्पेंडल के टेपर छिद्र से बड़ा होता है, वहां पे हम इसका प्रयोग करते हैं दोस्तों। क्लियर हो गया होगा। और ये भी दोस्तों क्या होता है कि मतलब ए पार्ट बी में ऐसे करके मिलते हैं। ए ड्रिल स्लीव मिलता है और बी ड्रिल स्लीव सॉकेट मिलता है, ठीक है। इस टाइप में मिलते हैं। स्लेव तथा सॉकेट दोस्तों कई टाइप क्या होती है कि मतलब कई विभिन्न मापों में मिलता है। इसका नंबर से इसको दर्शाया जाता है, जैसे 0 से लेके 1, 1 से लेके 2, 2 से लेके 3 तथा 3 से लेके 4 आदि नंबर मिलता है। इसका पहला नंबर जो होगा दोस्तों, इसका पहला नंबर जो होगा, नंबर स्लीव के अंदर बनी टेपर माप और दूसरा नंबर बाहर के टेपर माप से व्यक्त किया जाता है। 0 जैसे दोस्तों आपको बताए थे हम, 0 से लेके 1 तक रहेगा तो ये पहला नंबर जो रहेगा वो स्लीव के अंदर की टेपर की माप लेगा, तथा दूसरा जो नंबर रहेगा 2, तो वो क्या है दोस्तों, इसका मतलब टेपर माप मतलब बाहरी टेपर माप का व्यक्त करेगा, ठीक है। इसका अगर स्टैंडर्ड मोस्ट टेपर का साइज नंबर देखा जाए दोस्तों, तो साइज नंबर में क्या होती है कि कई कई तरह से टेपर नंबर मिलते हैं। टेपर नंबर की बात किया जाए, मतलब टेपर नंबर की बात किया जाए दोस्तों, तो 0 से लेके 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0 से लेके 7 तक मिलती है दोस्तों, ठीक है। छोटे सिरे का व्यास अब लगेगा 0 का अगर बात कीजिएगा, तो मान लीजिए छोटे सिरों का अगर 0 साइज का बात करेंगे छोटे सिरों का, तो 0.252 हो जाएगा इंच में दोस्तों, ठीक है। अगर मतलब जैसे कि ये छोटे सिरे का, बड़े सिरे का फिर इसी में हो जाएगा। फिर सैंक की लंबाई हो जाएगी दोस्तों, इसके बाद टेपर इंच हो जाएगा, टेपर प्रति फुट हो जाएगा, ठीक है। इसका एक चार्ट आता है दोस्तों, ये क्लियर हो जाएगा। उसके बाद से हमारा दोस्तों 7 नंबर का अगर देखेंगे तो 7 नंबर में हो जाएगा 2 पॉइंट, हो जाएगा 7 मतलब 50 हो जाएगा दोस्तों। इसी तरह से ये भी क्या होता है, बड़े सिरे फिर सैंक की लंबाई फिर टेपर प्रति इंच फिर टेपर प्रति फुट, इस तरह से होती है। खास करके हमारा इंपॉर्टेंट क्या था, इसीलिए मैं तालिका नहीं डाल रहा हूँ, ठीक है। तो क्या है, टेपर नंबर पूछता है, ठीक है। मानक मोर्स टेपर नंबर कितना कितना से कितना होता है, तो 0 से लेके 7 तक कितना होता है, 0 से लेके 7 तक होता है टेपर नंबर, ठीक है दोस्तों। इसके बाद से फ्लोटिंग होल्डर के बारे में बता रहा हूँ। यहाँ जो आपके सामने दिखाई दे रहा होगा ये फ्लोटिंग होल्डर है दोस्तों, ठीक है। ये फ्लोटिंग होल्डर क्या करता है, ये भी ड्रिल को पकड़ने वाला एक जुगाड़ होता है, ठीक है। इसमें रीमर भी लगा सकते हैं, जो सामने यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। इसमें कई फ्लूट्स कटे होते हैं, रीमर इसमें लगा हुआ है। 2 प्रकार के होते हैं, सीधे सैंक वाले ड्रिल को पकड़ने के लिए, मतलब बिल्कुल स्ट्रेट सैंक, मतलब बताया था मैं ड्रिल में, एक टेपर सैंक है और एक सीधा सैंक है, ठीक है। और एक टेपर सैंक को पकड़ने के लिए, मतलब दोनों टाइप के ड्रिल को पकड़ने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, फ्लोटिंग होल्डर। क्या है दोस्तों, यूनिवर्सल फ्लोटिंग होल्डर, मतलब ये कम बेसी ज्यादा कहीं भी एडजस्ट कर सकता है, ठीक है। फ्लोटिंग होल्डर की सैंक सीधी व टेपर होनी चाहिए। जो सैंक होती है यहाँ इसके ऊपर वाला, ये वाला पार्ट का जहाँ दिख रहा है, वो क्या होता है दोस्तों कि मतलब सीधी या टेपर में होनी चाहिए। कई बार ड्रिलिंग करते समय सुराख सेंटर पंच के निशान पर न होकर आउट हो जाता है, ठीक है। जब हम सुराख करते हैं ड्रिल बिट से, तो क्या होता है, किसी भी जाप पॉइंट पे ना होके कहीं साइड में हो जाता है, ठीक है। अतः इस होल्डर में बंधे डील को आसानी से अपने आप सेंटर में लगाया जा सकता है, और इसमें क्या है, बांध के करेंगे तो बिल्कुल सेंटर में ही जाएगा, ठीक है। इसीलिए इसे यूनिवर्सल सेल्फ सेंटरिंग फ्लोटिंग फ्लोटिंग होल्डर भी कहते हैं। क्या कहते हैं, यूनिवर्सल सेल्फ सेंटरिंग होल्डर भी कहते हैं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद से आके नेक्स्ट टॉपिक पे हमारा हो जाएगा ड्रिल ड्रिफ्ट। अभी ये फिगर आप देखिए थे हैं यहाँ, ये फिगर का नाम है ड्रिल ड्रिफ्ट के बारे में, ठीक है। ये सॉकेट रहेगा पहला वाला, ये हमारा ड्रिल ड्रिफ्ट रहेगा। यह ड्रिलिंग मशीन के स्पंडल में लगे ड्रिल चक, ड्रिलिंग मशीन के लगे स्पंडल में लगे ड्रिल चक है, ठीक है, या स्लीव सॉकेट या टेपर सैंक ड्रिल को निकालने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ये टेपर सैंक रहेगा या सॉकेट है या मतलब चक के बारे में बता रहा है कि इसको निकालने के लिए हम ड्रिल ड्रिफ्ट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। यह स्टील की एक चौड़ी पत्ती होती है, क्या होती है दोस्तों, यह स्टील की,
देखिए एक चौड़ी पत्ती यहाँ पे है, ठीक है? स्टील की एक चौड़ी पत्ती होती है, जिसके एक किनारों की चौड़ाई चौड़ाई की मतलब जो किनारा है यहाँ से लेके यहाँ तक, इसे चौड़ाई मतलब बी से इसको प्रदर्शित करते हैं, ठीक है? चौड़ाई, और यहाँ से लेके यहाँ तक इसको लेंथ से, लेकिन पूरा लेके यहाँ के ऑल ओवर लेंथ यल से प्रदर्शित करते हैं। क्लियर दोस्तों? ये टेपर हो जाएगा इसका, ठीक है? इसके बाद से अगर चौड़ाई को टेपर में किया जाता है, ठीक है? जो चौड़ाई है उसको टेपर में किया जाता है। इसका टेपर कोण जो होता है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, 8 डिग्री से लेके 19 मिनट तक, ये कई बार पूछ चुका है, होता है। स्पिंडल पर बनी स्लॉट में जो मतलब ड्रिल ड्रिफ्ट को फिट करके ड्रिल ड्रिफ्ट के सिरे पर चोट लगाया या स्लीव को निकालते हैं। ड्रिल ड्रिफ्ट क्या करते हैं दोस्तों, स्पिंडल पे बनी स्लॉट, ये जो स्पिंडल है इस पे बनी, इसमें ठोक देते हैं, और ठोकने के बाद से जब ऊपर से पीटेंगे तो ये स्लीव निकल जाएगा आसानी से, ठीक है दोस्तों? इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आएगी आपका वॉइस। तो वॉइस में कुछ है नहीं कि वॉइस में क्या होता है दोस्तों कि बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, कि वॉइस जो होता है क्या करता है कि किसी भी जॉब को, अनियंत्रित जॉब को पकड़ने का काम हम जिसे होल्डिंग डिवाइस से करते हैं उसे वॉइस कहते हैं, ठीक है? वो ये इसका क्या है दोस्तों, हम एक आपको क्या बनाएंगे, एक आपका वीडियो इसका एक्सप्लेन करके बनाएंगे दोस्तों, पूर्ण रूप से क्लियर करवा देंगे, ठीक है? ऐसे बेकार में उस तरह बताने से कोई फ़ायदा नहीं है। इसको एक एक एक्सप्लेन कर देंगे वीडियो इसका, ठीक है? इसके बाद स्पीड और फेड आएगा दोस्तों, क्या आएगा? स्पीड एंड फेड आएगा। तो स्पीड एंड फेड के बारे में, तो मतलब डील या कोई भी घूमने वाली वस्तु 1 मिनट में जितना चक्कर लगाती है उसे क्या कहेंगे दोस्तों? आरपी, या मतलब रिवॉल्वेशन पर मिनट, मतलब आरपीएम कहेंगे दोस्तों, ठीक है? इसके बाद से आपका टॉपिक नेक्स्ट आएगा दोस्तों, उसको क्लियर करवा दिया जाएगा। नमस्कार दोस्तों।